हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल। आज मैं आपके साथ कुछ किचन टिप्स शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मेरी पहली किचन टिप ये है कि जब भी हमें लहसुन का कवरिंग निकालना होता है तो ये निकालना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और जब भी हमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट बनाना होता है तो इसीलिए भी हमें बहुत ज़्यादा गार्लिक लगता है। तो हमें क्या करना है, गार्लिक को इस तरह से सेपरेट कर लेना है और इसे हमें एक बाउल में पानी लेकर उसमें ऐड करना है। पानी गर्म हो तो भी चलेगा, ठंडा हो तो भी चलेगा। इसे हमें 15 मिनट के लिए इस तरह से इसे रखना है। ये टिप आपके लिए डेली बहुत काम आएगी। और 15 मिनट इसे इस तरह से रखने के बाद हम इसका कवरिंग हटाएंगे तो कवरिंग बहुत ही जल्दी से हट जाएगा। ये देखिए, इस तरह से हमें 15 मिनट के बाद इसका कवरिंग निकालना है। ये बहुत आसान हो जाता है। अब चलते हैं मेरी नेक्स्ट टिप की ओर। ये भी लहसुन के रिलेटेड ही है। एक तवा गरम कर ले और लहसुन की कलियों को इस पर रख दे और हमें इसे 3 से 4 मिनट के लिए रोस्ट करना है। रोस्ट करने की वजह से इसकी कवरिंग जो है वो क्रिस्पी हो जाती है और ये बहुत आसानी से निकल जाती है। 3 से 4 मिनट के लिए रोस्ट करने के बाद ये देखिए इसकी कवरिंग कितनी आसानी से निकल रही है। इन दोनों मेथड में से आपको जो मेथड कन्वीनियंट लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। नेक्स्ट टिप है कुकर के रिंग के रिलेटेड। अक्सर कुकर की रिंग ढीली पड़ जाती है तो इसकी वजह से कुकर की सीटियाँ होती नहीं हैं। तो हमें इसके लिए क्या करना है, इस कुकर की रिंग को हमें फ्रीज़र में रखना है 3 से 4 घंटे के लिए। और इसे 3 से 4 घंटे के बाद ये थोड़ी टाइट हो जाएगी तो इसके बाद हमें इसका यूज़ करना है तो कुकर की सीटियाँ भी अच्छे से होंगी। मेरी नेक्स्ट टिप अंडों के रिलेटेड है। बहुत बार हम बाज़ार से अंडे लेकर आते हैं तो उसमें से 1 या 2 ख़राब निकलते ही हैं। तो हमें क्या करना है, एक बाउल में पानी लेना है और उसके अंदर हमें अंडों को डिप करना है। हम एक एक अंडा डिप करके देखेंगे। अंडा अगर पूरी तरह से इसमें डिप हो जाता है तो ये फ्रेश है, ये समझ लेना है। और अगर अंडा इस तरह से ऊपर फ्लोट हो तो समझ लेना ये अंदर से ख़राब है, तो इसे हम यूज़ ना करें। चलते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। कई बार हम बचे हुए दूध को गरम करना या फ्रीज में रखना भूल जाते हैं। तो अब हमें क्या करना है कि हमें इसमें 1 टेबलस्पून शुगर ऐड करनी है और शुगर ऐड करने के बाद हम इसे गरम करेंगे तो ये ख़राब नहीं होगा। चलते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। कई बार हमें स्टील के बर्तनों पर ऐसा स्टिकर होता है जो आसानी से नहीं निकलता है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, हमें इस बर्तन को धीमी आंच पर हल्का सा गरम कर लेना है। गैस की फ्लेम हमें बिल्कुल स्लो रखनी है, ये ज़्यादा गरम भी नहीं होना चाहिए। और ये हल्का गरम होने के बाद हम इसे आसानी से निकाल सकते हैं। ये देखिए, ये अब हाथों से ही कितनी आसानी से निकल रहा है। इस तरह से स्टिकर निकालने के बाद हम इसे नॉर्मल पानी से धोकर इसका चिपचिपापन भी निकल जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। जब भी हम पकौड़ों के लिए बैटर बनाते हैं तो इसमें 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर ऐड करें और उसी के साथ आप पकोड़े का बैटर गर्म पानी से मिक्स करें। इससे क्या होगा, पकोड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। मेरी अगली टिप ये है, जब भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी में अगर नमक ज़्यादा हो जाए तो हमें क्या करना है, गेहूं के आटे के इस तरह से
गोले बना लेने हैं और यही गोले हमें ग्रेवी में ऐड करने हैं और इसे हमें आधे घंटे के लिए रखना है और इसे निकालने के बाद ही हम सब्ज़ी को सर्व करेंगे। मेरी नेक्स्ट टिप ये है, हम ज़्यादातर सब्ज़ियाँ फ्रीज़ में रखते हैं और जब भी आपको सब्ज़ी बनानी हो वही सब्ज़ी को आप फ्रिज से आधे घंटे के लिए बाहर निकाल कर रखें और इसे नॉर्मल पानी में भिगो कर रखें और उसके बाद उसकी सब्ज़ी बनाएं। नेक्स्ट टिप ये है, जब भी आपको दाल फ्राई बनानी है तब तुअर को दाल को कुकर में चढ़ाने से पहले इसे आधे घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखें और पानी में भिगो कर रखने के साथ ही आप इसमें 1 या 2 टेबलस्पून मूंग दाल ऐड करें और उसके बाद दाल को पकाएं। मूंग दाल ऐड करने की वजह से इसका स्वाद भी बढ़ेगा और एक जैसी सब दाल कुक हो जाएगी। कैसी लगी आपको ये मेरी टिप्स, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए और अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।